जिस लड़की को आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इसका नाम है कैटलिन थॉर्नली। ये अपनी मेडिकल कंडीशन की वजह से 2015 में बहुत ज्यादा वायरल हुई थी। कैटलिन को दिन में 12,000 बार छींकें आती थी और उसकी कंडीशन दिन ब दिन खराब होती जा रही थी। उसके पेरेंट्स उसको बहुत सारे डॉक्टर्स के पास लेकर गए, मगर ये कंडीशन इतनी रेयर थी कि सिर्फ पूरी दुनिया में अब तक सिर्फ और सिर्फ 1000 केसेस ही ऐसे रिपोर्ट हुए हैं। कंडीशन की वजह से उसे अपना स्कूल भी छोड़ना पड़ा था। इस दौरान उसने बहुत सारे इंटरव्यूज भी दिए और वो इंटरव्यूज बहुत ज्यादा वायरल हुए और जो लोग भी कैटलिन को देखते थे वो भी चाहते थे कि कैटलिन जल्द से जल्द ठीक हो, मगर अफसोस कैटलिन कभी भी ठीक नहीं हो सकी।